हेलो दोस्तों, तो कल जो बाइक आई हुई थी यामाहा RX 100 माइनर सर्विसिंग के लिए, तो उसके ऑनर का कहना है कि गाड़ी को कंप्लीट रेस्टोरेशन करना है। तो माइनर सर्विसिंग ऐसा कुछ नहीं रहेगा, तो कंप्लीटली इसको अब हम रिस्टोर करते हैं। इसका जो भी अपडेट रहेगा आपको हम देते रहेंगे। नेक्स्ट पार्ट का इंतज़ार करिए। थैंक यू।